सोचो, एक दवाई जो खांसी के लिए बनी थी लोगों की जिंदगी बर्बाद करने लगी। नाम था हेरोइन। 1898 में जर्मन कंपनी ने इसे लॉन्च किया, सोच के कि ये मॉर्फिन से सेफ है। लोगों को दिया गया, ले लो, सिर्फ एक खांसी की दवा है। पर जैसे ही ये बॉडी में गया, दिमाग में सुकून का सुनामी। लोग सोच भी नहीं पाए कि ये सुकून एक जाल है, डोपामिन का जाल। पहले एक बार, फिर दूसरी बार, फिर रोज, और फिर ना नींद आती है, ना चैन मिलता है, सिर्फ बॉडी कांपती है और दिमाग चिल्लाता है और चाहिए। ये दवा नहीं, नशा बन चुकी थी। खांसी तो गई नहीं, जिंदगी जरूर चली गई। इसलिए सोच समझ के दवाई और नशा के बीच का फर्क समझना जरूरी है।